आज हम लोग एक फाइबर ऑप्टिकल का केबल का कनेक्शन करेंगे और आप लोगों को दिखाएंगे इसका प्रोसेस क्या है। तो ये फाइबर ऑप्टिकल केबल को नेट में कन्वर्ट किया जा रहा है। ये मशीन है फाइबर ऑप्टिकल की, कौन सी? स्टेलाइसिंग मशीन। अब कौन सी हम भी ज़्यादा जानते नहीं हैं, तो आप लोग देखिए कैसे इसका वर्क होता है। बाल से भी ज़्यादा इसका पतला वायर है। ये देखो मशीन, ये मशीन को क्या बोलते हैं? लीवर बोलते हैं। लीवर है ये। अभी ये देखो इसमें रखा जा रहा है, ज्वाइंट करेगा। हो गया। इतने सारे कैमरा वाले जितने वायर रहता है इसमें कैसे पता चलता है? इसमें आगे से ज्वाइंट करता है ना। इतना काट देता है जितना जरूरत है, ये दे देती है। इसे वैसे रहते ये नॉट यूज में, स्पेयर में समझ लो। हाँ, स्पेयर में रखते हैं। हाँ, ये स्पेयर में हो गया। अभी इसमें कई बार यूज हुए? दो के बाद बस, दो ही में काम हो जाएगा। हाँ, वो डैमेज होता है ना, तो हाँ, तो उसके लिए यूज होएगा। दोस्तों वर्क